आखिर दुबई के सिख प्रिंस को क्यों घुटने टेकने पड़े एक पक्षी के सामने। ये बात है कुछ वक्त पहले की, जब दुबई के प्रिंस अपनी मर्सिडीज कार में कहीं जाने वाले थे और उन्होंने देखा कि उनकी मर्सिडीज कार पे एक चिड़िया ने घोंसला बना दिया है और उसमें अंडा भी दे दिया है। फिर दुबई के प्रिंस उन चिड़िया को परेशान नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उस गाड़ी में बैठने से इनकार कर दिया और अपने स्टाफ को भी इन चिड़िया से दूर रहने के लिए कहा ताकि चिड़िया को कोई परेशानी ना हो। उन्होंने ये वीडियो बना के उनके इंस्टाग्राम अकाउंट पे अपलोड किया और देखते देखते सोशल मीडिया पे उनकी जमकर तारीफ की गई। दोस्तों, ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब।